मैं मेहरगढ़ का वो मणके साज हूँ जिसने पत्थर तराशने वाली ड्रिल से इंसान का दर्द निकाला। तुम्हें लगता है कि सर्जरी मशीनों से शुरू हुई थी? मेरे पास कोई बिजली वाली मशीन नहीं थी, इसलिए मैंने चकमक पत्थर की एक बेहद बारीक नोक बनाई और उसे लकड़ी की कमान से जोड़ा। जब मैं कमान की रस्सी को आगे पीछे खींचता था तो वो पत्थर की नोक हजारों बार घूमती थी। रिसर्चर्स मानते हैं कि ये हाथ वाली ड्रिल दांत के सबसे सख्त हिस्से एनामल को 1 मिनट से भी कम समय में काट सकती थी, जहां बिना बेहोश किए दांत में छेद करना सोचो कितना दर्दनाक होगा। पर मेरे हाथ कांपते नहीं थे। मेहरगढ़ में मिले दांतों पर 0.5 से 3.5 मिलीमीटर तक गहरे छेद मिले हैं। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप दिखाता है कि छेद की दीवारें बिल्कुल गोल हैं। जहां हम जानते थे कि कितना गहरा जाना है ताकि सड़न निकल जाए पर दांत की नस न कटे, और आज वेस्ट की कंट्री सोचती है कि ये सब सबसे पहले उसने किया।